तोता परिवार के अधिकांश पक्षी अपने रंगीन पंखों, शोरगुल वाली आवाज और घुमावदार चोंच के लिए जाने जाते हैं। वे दुनिया के सबसे लोकप्रिय पालतू पक्षियों में से हैं। वे चतुर और बहुत मिलनसार होते हैं और वे लंबे समय तक जीवित रहते हैं। कुछ प्रकार जैसे अफ्रीकी ग्रे तोते मानव भाषण की नकल करने में उत्कृष्ट हैं। इस वैज्ञानिक परिवार में तोते के अलावा कई पक्षी भी शामिल हैं। इनमें मकाओ, लवबर्ड, लॉरी, लॉरिकेट, कीस और तोते शामिल हैं। आपका पसंदीदा पक्षी क्या है? कमेंट करें, इस वीडियो को लाइक करें, इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और बेहतरीन वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।